કાર્ડિયોવેસ્ક્યુલર ડિસીઝ ફર્સ્ટ આપણે સ્ટાર્ટ કરીએ છીએ કાર્ડિયક સિસ્ટમનું. જેટ ઇઝ ધ ફર્સ્ટ ડિસીઝ ઇઝ હાઇપર ટેન્શન, મીન્સ કે વધારે પડતું જે ટેન્શન ક્રિએટ થાય છે કાર્ડિયકને લીધે, જેટલી પણ સિસ્ટમેટિક પેથોલોજીકલ કન્ડિશન જોઈને કદી છે કાર્ડિયોવેસ્ક્યુલર ડિસીઝ કોઝ ફોર હાઇપર ટેન્શન. Hypertension definition first, what is called as the hypertension students? The high blood pressure is a treat as opposed to the specific disease. Means ki je high blood BP che, BP ho raha hai, jo specific disease ko cause kar raha hai. Means ki blood pressure ko disease ke reason behind, jo cause raha, that is a hypertension. Represent a quantitative rather than a qualitative deviations from the normal. जो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जो क्वांटिटेटिव रादर देन अ क्वालिटेटिव, जो क्वांटिटेटिव फॉर्म हो रहा है, जो डेविएशन कर रहा है नॉर्मल ब्लड प्रेशर को इंक्रीज कर रहा है, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ हाइपरटेंशन. लेवल ऑफ द ब्लड प्रेशर एट व्हिच द बेनिफिट ऑफ द ट्रीटमेंट बेनिफिट्स ऑफ द ट्रीटमेंट आउटवेइंग द कॉस्ट एंड द हैजर्ड्स. मींस की जो लेवल ऑफ द ब्लड प्रेशर है द व्हिच द बेनिफिट्स ऑफ द ट्रीटमेंट, मींस की जो भी बेनिफिटिंग कॉस्ट कर रहा है जिसके रीजन बिहाइंड में देखने को मिला है लेवल ऑफ द ब्लड प्रेशर, मींस की जो कॉस्ट कर रहा है, जो बेनिफिट भी कर रहा है और कॉस्ट भी कर रहा है ट्रीटमेंट को, ऑनगोइंग द कॉस्ट ऑफ द हैजर्ड्स. हाइपरटेंशन इज अ कंडीशन इन विच द आर्टेरियल ब्लड प्रेशर इज क्रोनिकली एलिवेटेड. कि हाइपरटेंशन कंडीशन किसको मेजर कर रहा है, कि जो आर्टरी में अंदर जो भी ब्लड प्रेशर है लॉन्ग टाइम के लिए एलिवेटेड फॉर्म हो रहा है, मींस की ऑब्जर्वेशन है दैट इज कॉज्ड फॉर द हाइपरटेंशन कंडीशन. लॉन्ग टाइम में ब्लड प्रेशर को देखने को मिला है, लॉन्ग टाइम तक देखने दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ हाइपरटेंशन. Etiology, it may be either essential. The first one is a 90-95% essential, means kin unknown specific cause, that is a multifactorial, means ki bahut sare other factors hai. Jaise ki first one is environmental factor, genetic factor, fetal factor, humoral mechanism and insulin resistant or metabolic syndrome, that is caused for the essential formation. So it is be either essential, that is a required, means ki 90-95%, unknown specific cause, multiple bahut sare reasons uske behind hai, jaise ki first one environmental factor, genetic factor, fetal factor, humoral mechanisms, jo humoral hai that is related of the immunity system, insulin resistant, that is a dependence on the metabolic syndrome, insulin ke dwara jisme bhi metabolic cycle pe cause kare, that is a metabolic form. Secondary consequences of a specific disease or abnormality leading to the sodium retention and or a peripheral vasocontraction, means ki jo secondary jitni bhi etiology ke consequences ke sath jo specific disease cause kar raha hai, jo or any type of the abnormality ko lead kar raha hai, jaise ki sodium retention jo abnormality cause kar raha hai, kitni ki abnormality hai ki jo bhi essential factor ko wo cause kar, consequence le ko uske sath jo specific abnormality ko lead kar raha hai, aur sodium retention ka iske sath kya lena dena hai, to jo homeostatic mechanism jo cause nahi ho rahi hai, जितना भी सोडियम मैकेनिज्म है रिटेंड, मींस की कम होना ज्यादा होना, दैट इज अ पेरिफेरल वैसो कॉन्ट्रेक्शन, की जो पेरिफेरल वैसो कॉन्ट्रेक्शन के प्रोडक्शन में कॉज हो रहा है. सेकेंडरी में दूसरा ये आएगा स्टूडेंट्स की वो कोई भी फेटल टाइप ऑफ द क्रोनिकली कोई भी डिसीज को कॉज करेगा, दैट इज अ सेकेंडरी ऑब्जर्वेशन, राइट. द एसेंशियल हाइपरटेंशन, व्हाट इज कॉल्ड एज द एसेंशियल हाइपरटेंशन, दैट हैव अ डिपेंड ऑन द टू फैक्टर्स, दैट इज अ जेनेटिक फैक्टर और फेटल फैक्टर. तो जेनेटिक फैक्टर में क्या है, तो जेनेटिक फैक्टर दैट इज अ कंजेनिटल वे से ट्रांसमिट होता हुआ, मींस की जो बाय बर्थ जैसे ट्रांसफर है, दैट इज अ जेनेटिक फैक्टर, टेंड्स टू रन इन अ फैमिलीज बाय शेयर्ड एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस एंड स्टिल लार्जली अनआइडेंटिफाइड जेनेटिक कॉम्पोनेंट. जेनेटिकली फैक्टर्स कौन कौन से इन्क्लूड हो गए, जैसे कि जेनेटिकली टेंड्स, जैसे कि फैमिली में से कोई भी जेनेटिक डिफेक्ट है और वो ट्रांसमिट हो रहा है, और शेयर्ड एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस की जो एनवायरमेंटल के इन्फ्लुएंसर को शेयर कर रहा है, still largely unidentified genetically genetic component, means ki jo largely unidentified genetic components ko wo follow kar raha hai, jaise ki koi bhi disease condition hai aur wo family mein traits ke dwara dominant aur recessive traits mein aa raha hai, lekin unidentified components means ki koi identified pehle nahi hai, lekin uski exposability kitni hogi wo after the jaise bhi development hoga us tarah se hoga. Fetal factor, that is a low birth weight, that is maybe due to the fetal adaptation to intrauterine and undernutrition with a long term changes in a blood vessel structure or the function of the crucial hormonal system, means ki jo fatality factor jo hai, jo low birth weight, means ki jo mediate kar raha hai fetal adaptation, so birth rate kya hai uska, weight kya hai uska, low hota hai, means ki jo after the birthing position pe jo uska nutritional deficiency ke reason, means ki acquired factor, aapko pata hi hai ki koi pan diseases conditions दो ही टाइप से हो सकती है, एक तो सिंड्रोमेटिक फॉर्म व्हिच इज कॉज्ड फॉर द जेनेटिक
एंड द सेकेंडरी एक्वायर्ड. तो ये फैटल फैक्टर है कि जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के रीजन बिहाइंड हमें देखने को मिला फैटल एडेप्टेशन इनटू द इंट्रान्यूट्रिएंट एंड अंडर न्यूट्रिशन में. लॉन्ग टर्म चेंजेस इन ब्लड वेसल स्ट्रक्चर की जो लॉन्ग चेंजेस हो रहे हैं ब्लड वेसल्स के स्ट्रक्चर में ड्यू टू ऑफ द फैटल फैक्टर और द फंक्शन ऑफ द क्रूशियल हार्मोनल सिस्टम. और जो फंक्शन क्रूशियल मीन्स की बहुत खराब तरीके हार्मोनल सिस्टम्स को वो फॉलो कर रहा है मीन्स की जो सिक्रेशंस हो रहा है हार्मोनल स्टेटस के द्वारा उसका फेटलिटी फॉर्म्स ऑब्जर्व हो रहा है. Then environmental essential hypertension caused for this environmental factor. तो कौन कौन से environmental obesity, alcohol intake, sodium intake and the stress, right? तो first हम देखते हैं obesity. तो fat people have a higher blood pressure than the thin people. Obviously जो environmental factor में first वाला effectivity factor है obesity. तो obesity किस तरह से essential hypertension करने के लिए cause कर रहा है तो ज्यादातर फैटी पीपल है तो उनको ब्लड प्रेशर उसमें ज्यादा ही रहेगा बिकॉज ऑफ द प्रेशरेटिक फॉर्म की ब्लड प्रेशर फैटी रीजन के बिहाइंड जो भी एड्रेनल फॉर्म्स जो पंपिंग फॉर्म है उनको ज्यादा करना पड़ता है बिकॉज ऑफ द फैटी मॉलिक्यूल्स फैट मेटाबॉलिज्म पोर्शन ऑफ द ओवर एक्युमुलेटेड ऑफ द फैट मॉलिक्यूल्स. स्लीप डिसऑर्डर्स ब्रीथिंग ऑफन ऑब्जर्व विद ओबेसिटी मे बी एन एडिशनल रिस्क फैक्टर. स्लीप डिसऑर्डर्स ब्रीथिंग ऑफन सीन विद ओबेसिटी मीन्स की जो डिसऑर्डर्स है स्लीप मीन्स की जो डिसऑर्डर्स बहुत साइलेंटली फॉलो कर रहा है जो ओबेसिटी के साथ आएगा दैट इज अ वन ऑफ द एडिशनल फैक्टर की जो ओबेसिटी का कॉज एडिशनल फैक्टर है. अल्कोहल इंटेक जो फर्स्ट हम देखते हैं क्लोज रिलेशनशिप बिटवीन द कंजप्शन ऑफ अल्कोहल एंड ब्लड प्रेशर लेवल. जो रिलेशनशिप बिटवीन कंजप्शन हो रहा है अल्कोहल के जो ब्लड के प्रेशर के साथ उसका लेवल को बढ़ाएगा कि ज्यादातर अल्कोहल इंटेक टॉक्सिकल फॉर्म्स जो इंटेक होगा उसके साथ वो ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करेगा लेवल को इंक्रीज करेगा. But small amount of the alcohol seem to be beneficial. Means बहुत जो जो जैसे कि हम देखते हैं कि small amount of alcohol जैसे कि जो red wine होता है जैसे कि alcohol consumption form कि जो medications purpose में वो काम करता है कि जो blood को वो ज्यादातर जो form में रखना चाहिए वो form में रखना है और medication form को वो maintained करता है. But वो some amount of the branded जो आते हैं वही बात कर रहे हैं students और यहाँ पे किसी का हम add नहीं कर रहे हैं. बट जो अमाउंट है जो हीलिंग पावर में हेल्प करता है तो वो एक स्पेसिफिक फॉर्म है बहुत ज्यादा नहीं. द थर्ड वन इज द सोडियम इंटेक. तो फर्स्ट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल सोडियम इंटेक जो है जैसे कि हम जो है डायूटेरिक इंटेक. डायूटेरिक्स में आएगा सोडियम इंटेक मीन्स की जैसे कि सोडियम इंटेक अल्कोहलिज्म हमें कम करना चाहिए ब्लड प्रेशर को और ग्लूकोज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि जो ब्लड हाइपरटेंशन को बीपी को क्रेज कर रहे हैं. Some evidence that a high potassium diet can protect against the effect of a high sodium intake. कि जो evidence है जो high pressure diet में potassium diet को protect कर रहा है effect the high sodium intake. ज़्यादा sodium intake करने के कारण potassium diet means कि जो भी evidence cause कर रहा है वो ज़्यादातर potassium जो diet में protect कर रहा है जो किसके reason है sodium intake के कारण highly sodium intake. Stress, chronic stress, ulcerations, acute pain or the stress can raise the blood pressure. जो stress है जैसे कि chronic stress, uncertain means कि कोई भी type of higher stress है, uncertainly form हो रहा है हमारी body में जो hypertension भी increase कर रहा है. Acute pain or the stress can raise the blood pressure. कि जो जो cause कर रहा है pain, acute pain or the stress can raise the blood pressure. कि जो small type of the pain जो develop हो रहा है acute स्मॉल स्मॉल टाइप ऑफ अपीयरेंस आर देयर वो किसको कॉज कर रहा है स्ट्रेस को डेवलप कर रहा है. स्ट्रेस क्या रेज करेगा ब्लड प्रेशर को. हार्मोनल मैकेनिज्म्स व्हाट आर द हार्मोनल एंड व्हाट आर द इंसुलिन रेजिस्टेंट मेटाबॉलिक सिंड्रोम. तो हार्मोनल मैकेनिज्म कौन कौन सी है तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कौन सा है तो हार्मोनल में इनबैलेंसिंग कंडीशंस ऑब्जर्व होगी तो मैकेनिज्म में हाइपरटेंशन क्रिएटिविटी होगी. कौन कौन सा सिस्टम है तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम रेनिनजोटेंशियन सिस्टम नेट्रिट्यूरेटिक पेप्टाइड्स एंड द Calicarine kinin system, short term change in the blood pressure. That all are the system or the proper function of the chemical room jo BP ko increase kar rahe hai, hypertension ko, blood pressure ko change kar rahe hai. But no consequencing evidence. Consequencing means ki jo bhi consequencing form abhi tak properly evidence nahi mila hai ki kiske reason behind wo decrease increase ho rahe hai. Directly involved in the maintenance of the hypertension. Ki jo directly involved kar rahe hai maintenance hypertension ke karan. नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं इंसुलिन रेजिस्टेंट मेटाबॉलिक सिंड्रोम. इंसुलिन डिपेंडेंट पे जितने भी साइकिल काम करे जैसे कि ओवर स्ट्रेस हो रहा है इंसुलिन डिपेंडेंट और इंसुलिन नॉन डिपेंडेंट फॉर्म तो मेटाबॉलिक सिंड्रोम को कैसे होगा कि जो ग्लाइकोलिसिस और कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में इंसुलिन का बहुत पार्टिसिपेशन है. आप सब समझ रहे हो प्रोटीन में भी है फैट में बट सबसे ज्यादा फैक्टर किसमें है प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट में. प्रोटीन में किस तरह से है कि जो एडिपोज टिश्यू में जाते वो स्टोर हो गए तो जैसे एनारोबिक साइकिल काम करेगी तो जब एक्टिवेशन
ग्लाइकोलिसिस में से ग्लूकोज और फिर ग्लूकोज में से ग्लाइकोलिसिस साइकिल, सॉरी ग्लाइकोजन में से ग्लूकोज और ग्लूकोज में से ग्लाइकोलिसिस, जो एनारोबिक रेस्पिरेशन के ड्यूरेशन में जो भी डिपेंडेंट काम कर रही हो, जो मेटाबॉलिक पे काम कर रहे हैं. हाइपर इंसुलिनिया दैट इज कॉज्ड फॉर ग्लूकोज इंटॉलरेंस इन व्यू रिड्यूस द लेवल ऑफ द एचडीएल कोलेस्ट्रॉल, हाइपर ट्राइग्लिसराइडेमिया एंड द सेंट्रल ओबेसिटी विद द हाइपर टेंशन. मीन्स की जो हाइपर ज्यादातर इंसुलिन सिक्रेशंस जहां पे हो रहे वो किसको टॉलरेंट करे, ग्लूकोज इंटॉलरेंट. मीन्स की जितने ग्लूकोज पे डिपेंडेंट जितनी भी साइकिल है तो उसमें टेंशनिटिक क्रिएटिविटी होगी जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम कॉज करा है हाइपरटेंशन को. अब ग्लूकोज इंटॉलरेंट कैसे है कि जैसे हम बात करें तो ग्लूकोज अगर हमारी बॉडी में प्रॉपर अमाउंट में नहीं मिल रहा है तो हमारा बॉडी स्विच हो जाएगा, तो वो क्या कॉज करेगा, CO2 लेवल इंक्रीज हो जाएगा बिकॉज एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा, स्विच होगा मीन्स की एरोबिक का एनारोबिक में कन्वर्ट होगा, साइट्रिक एसिड प्रोडक्शन होगा, और वो जो हमारी बॉडी में क्या करेगा, इनबैलेंसिंग कंडीशन को वो मेजर करेगा. जो हमारी बॉडी में जमा होता है, जो आर्टरीज में कॉलोनाइज हो रहा है बिकॉज ऑफ द हायर एब्जॉर्प्शन ऑफ द लाइपोप्रोटीन डेरिवेटिव्स की, जो सॉरी लिपिड और प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स की जो लाइपोप्रोटीन डेरिवेटिव्स और जो लिपिड मेटाबॉलिज्म के साथ की बाय प्रोडक्ट है, दैट इज लाइपोप्रोटीन. एचडीएल कोलेस्ट्रॉल हाइपर ट्राइग्लिसराइडेमिया एंड द सेंट्रल ओबेसिटी विद द हाइपरटेंशन की, जो एचडीएल कोलेस्ट्रॉल जो हाइपरग्लाइसेमिया ज्यादा से ज्यादा हाइपरग्लाइसेमिया फॉर्म हो रहा है जो सेंट्रल ओबेसिटी विद द हाइपरटेंशन के साथ क्रिएट करे. एसोसिएशन बिटवीन द डायबिटीज एंड हाइपरटेंशन हैज लॉन्ग बीन recognized, जो एसोसिएट कर रहा है डायबिटीज और हाइपरटेंशन दोनों को recognized कर रहा है. अब बात कर रहे हैं हम सेकेंडरी हाइपरटेंशन, हाउ इट विल बी इंक्रीज, तो जैसे कि रीनल डिजीज ड्रग जो कॉज कर रहा है किसको, सेकेंडरी हाइपरटेंशन को. अब रीनल डिजीज की बात कर रहे हैं तो रीनल वेस्कुलर डिजीज की जो भी कार्ड किडनी के रिलेटेड में जितने भी मैकेनिज्म है डिफेक्टिविटी फिजियोलॉजिकल डिफिशिएंसी होगी, तो रीनल वेस्कुलर डिजीज मींस की जो जैसे कि किडनी स्टोन हो गया तो जितनी भी आर्टेरियल सप्लाई हो रही है तो उसमें वैस्कुलरिटी प्रॉपर नहीं दिखने, दैट इज कॉल्ड एज रीनल वैस्कुलर डिजीज. पैरेन्काइमल रीनल डिजीज मींस की पैरेन्काइमल सेल्स में जो भी एब्जॉर्प्शन फॉर्म हो रहे तो वो डिजीजेस फॉर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं, एब्जॉर्प्शन प्रॉपर नहीं हो रहा, दैट इज अ पैरेन्काइमल रीनल डिजीज. पर्टिकुलरली ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस मींस की जो पर्टिकुलरली ग्लोमेरुल मींस की नेफ्रॉनिक किडनी के जो भी पोर्ट्स है वहां पे एब्जॉर्प्शन प्रॉपर नहीं होगा तो भी स्टकिंग के कारण या फिर ज्यादा परमेबिलिटी हो जाने के कारण भी क्या हो सकता है, हाइपरटेंशन क्रिएट होता है. अब ये जो पैरेन्काइमल रीनल डिजीज है जो हम बाद में स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स, डिटेल्ड में बात करेंगे हम कि जिसमें हम किडनी की पूरी सिस्टमेटिक पैथोलॉजी जब हम स्टडी करेंगे तब उसके साथ आएगा ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस. पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज, पॉलीसिस्टिक मीन की मल्टीप्लेबिलिटी कॉम्प्लिकेशन इज अकरिंग टू द रीनल पर्टिकुलर फॉर्म दैट इज कॉज फॉर द हाइपरटेंशन. जो पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज हमने बात किया था कि ज्यादातर सिस्टियाटिक फॉर्म, सिस्टिक का रीजन है कि किडनी स्टोन, मल्टीपल स्टोन अकर्ड इन टू द किडनी दैट कॉज फॉर द सेकेंडरी हाइपरटेंशन. द नेक्स्ट वन इज अ ड्रग्स, जो ओरल कॉन्ट्रास्पेक्टिव कंटेनिंग ऑस्ट्रियोजेंस एनाबॉलिक स्टीरोइड्स एंड द कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन्स को, जो सिक्रेशन हमारी बॉडी में ब्लड में इन्वेड होगा कि जिसके रीजन में सेकेंडरी हाइपरटेंशन कॉज होगा. मैकेनिज्म ऑफ द हाइपरटेंशन, द डिटरमिनेंट ऑफ द आर्टेरियल प्रेशर, तो डिटरमिनेंट कर रहा है जो आर्टेरियल प्रेशर के साथ कार्डियक आउटपुट पेरिफेरल रेजिस्टेंस की जो उसको मैकेनिज्म फॉर्म कर रहा है. तो हाइपरटेंशन डिटरमिनेंट्स ऑफ द आर्टेरियल प्रेशर के जो किसको डिटरमाइन कर रहा है, आर्टेरियल प्रेशर को. फर्स्ट वन इज अ कार्डियक आउटपुट, स्ट्रोक वॉल्यूम एंड द हार्ट रेट. Stroke volume that is related to the myocardial contractility and to the size of the vascular component. कि किसको कर रहा है? Cardiac output means कि जितना भी arterial supply के द्वारा cardiac output बन रहा है जो stroke volume को convert करे, जितना output form होगा जैसे कि contractility form caused होगा. Stroke volume related to the myocardial contractility and to the size of the vascular component कि जो stroke volume को convert करे. Heart rate neuronal न्यूरोनल एंड द हार्मोनल कंट्रोल, जो हार्ट रेट को कॉज करेगा न्यूरोनल एंड द हार्मोनल कंट्रोल को, जिसमें प्रॉब्लम कनेक्टिविटी होगी तो हाइपरटेंशन कॉज होगा. द सेकंड वन इज अ पेरिफेरल रेजिस्टेंस मींस की फंक्शनल एनाटॉमिकल चेंजेस इन द स्मॉल आर्टरीज एंड द आर्टेरियल्स, मींस की जो पेरिफेरल रेजिस्टेंस के आसपास जो है तो फंक्शनल एनाटॉमिकल चेंजेस मींस की उसके स्ट्रक्चर में अगर चेंज, अब स्ट्रक्चर में कैसे चेंज होगा, तो हम एनाटॉमिकल फंक्शंस अगर होगा कोई बाय कंजेनिटल वे में ही कोई ऐसा फीचर्स हमें सिस्टमेटिक फंक्शन हमें देखने को मिला है, जैसे कि हम देख सकते हैं कि हार्ट होल जो एनाटॉमिकल फॉर्म ही उसमें
प्रॉब्लमेटिक कंट्री के, जिसके रीजन बिहाइंड क्या होगा कि बाइसेप्सोइड जो वाल्व है वो क्या हो जाएगा, क्लोज नहीं होगा, जिसके रीजन बिहाइंड और वीनस और आर्टेरियल ब्लड का कॉम्बिनेशन फॉर्म होगा और प्रोटिफिकेशन फॉर्म नहीं होगा तो वो कॉज करेगा हाइपरटेंशन की इंक्रीज करने के लिए. दैट इज अ वन एग्जांपल आई एम गिविंग यू दैट व्हिच इज कॉज फॉर द हाइपरटेंशन. तो चेंजेस इन अ स्मॉल आर्टरीज एंड द आर्टेरियोल्स मींस की जो चेंजेस कर रहा है उसके रीजन या आर्टरीज को मींस की जो आर्टरियोल्स से उसमें से जो कैपिलरी बन रही है इसमें से आर्टरियोल्स बन रहे हैं दैट इज द आर्टरियोल्स. नीचे पे एक पैरामीटर दिया गया है कि आर्टरियल्स प्रेशर व्हिच इज कॉज इन अ टू वे कार्डियक आउटपुट एंड पेरिफेरल रजिस्टर. कार्डियक आउटपुट किसको कॉज कर रहा है, टू द स्ट्रोक वॉल्यूम एंड द हार्ट रेट एंड द पेरिफेरल रजिस्टर किसको कर रहा है, टू वैस्कुलर स्ट्रक्चर एंड द वैस्कुलर फंक्शन. आर्टरियल प्रेशर दो को मेजर कर रहा है, कार्डियक आउटपुट और दूसरा पेरिफेरल रजिस्टर. कार्डियक आउटपुट मीन्स की जो कार्डियक में से जो पोजिशन द्वारा जैसे कि आर्टेरियोस्क्लेरोसिस है या फिर एनाटॉमिकल रक्चरेशन पोर्शन हमें देखा गया कोई भी, तो वो कार्डियक आउटपुट प्रॉपर को कन्वर्ट नहीं करेगा जो आर्टरीज और आर्टेरियोस के द्वारा होगा. तो उसके रीजन ये स्टॉक वॉल्यूम्स क्या होगा, अगर बाहर आउटपुट ज्यादा नहीं हो रहा है तो उसका वॉल्यूम वहां पे इंक्रीज होगा, वो ज्यादा इंक्रीज होगा इसके लिए उसको आगे बढ़ने के लिए आगे ऑब्स्ट्रक्शन है. तो जैसे समझ लो कि आप एक वे है, कोई आर्टरीज जा रही है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, तो आगे वाला वॉल्यूम जब तक वो ऑब्स्ट्रक्शन दूर नहीं होगा तब तक वहां का सिस्टम फॉर्म में क्या होगा, स्टॉक वॉल्यूम उसका बढ़ता जाएगा. जब से वो ऑब्स्टिकल्स को दूर करेगा जैसे ही वो रिलीज हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट द कार्डियक आउटपुट कॉस्ट फॉर द स्टॉक वॉल्यूम एंड द हार्ट रेट. कि जो जो स्टॉक वॉल्यूम को इंक्रीज करेगा और हाइपरटेंशन को कॉज करेगा, हार्ट रेट बढ़ेगा तो वो भी हाइपरटेंशन को कॉज करेगा. पेरिफेरल रेजिस्टेंस व्हिच इज कॉज्ड इन द टू वेज वैस्कुलर स्ट्रक्चर एंड द वैस्कुलर फंक्शन. जो पेरिफेरल जो रेजिस्टेंस है मींस की आर्टरियल का जितना भी जो उसके साथ वाला जो भी रेजिस्टेंस फॉर्म है जो वैस्कुलर स्ट्रक्चर और वैस्कुलर फंक्शंस को कॉज कर रहा है. मैकेनिज्म ऑफ द हाइपरटेंशन में देखते हैं नेक्स्ट वन, इंट्रावैस्कुलर वॉल्यूम एंड ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम. बहुत इंपॉर्टेंट है ये. तो हाइपरटेंशन कॉज करने में इंट्रावैस्कुलर वॉल्यूम क्या काम कर रहा है, तो सोडियम इज अ प्रीडोमिनेंटली एंड एक्स्ट्रा सेल्यूलर आयन प्राइमरी डिटर्मिनेंट ऑफ द एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड ऑफ द वॉल्यूम. मींस के इंट्रावैस्कुलर वॉल्यूम क्या होता है, जैसे कि सोडियम प्रीडोमिनेंटली हमारे बॉडी में इंक्रीज हो गया है, जो एक्स्ट्रा मीन्स की प्लाज्मा मेम्ब्रेन द्वारा जो बढ़ गया, अगर आयन का फॉर्मेशन बढ़ गया तो परमेबिलिटी में आयोनिक फॉर्म क्या होगी, सोडियम की बढ़ जाएगी, जो प्राइमरी डिटरमिनेंट को एक्स्ट्रा सेलुलर के कारण बढ़ जाए, जिसके कारण होमियोस्टेसिस मैकेनिज्म प्रॉपर अकर्ड नहीं हो सकी. तो जिसके रीजन में एक्स्ट्रा सेलुलर का आयोनिटिक फॉर्म ज्यादा बढ़ गया, फ्लूइड ज्यादा बढ़ गया, तो उसको परमिएबल करने के लिए क्या हो जाएगा, सोल्स उसकी कनेक्टिविटी आयन्स की वहां बढ़ गई, पैरियर मॉलिक्यूल्स का जो नॉर्मल वे में होनी चाहिए उससे ज्यादा हो गई, तो उसके कारण वहां पे आउटपुट जो होना चाहिए, जो परमिएबल होना चाहिए, वो बढ़ गया. बढ़ेगा स्टॉक बढ़ेगा, बढ़ेगा स्टॉक बढ़ेगा तो हाइपर रेट हार्ट रेट बढ़ेगा, हार्ट रेट बढ़ेगा तो हाइपरटेंशन. राइट स्टूडेंट्स, व्हेन NaCl इंटेक्ट द एक्सक्रीट द कैपेसिटी ऑफ द किडनी टू द एक्सक्रीट द सोडियम. कि जो NaCl इंटेक्ट एक्सक्रीट द कैपेसिटी, जो NaCl इंटेक्ट हमारी बॉडी में कैपेसिटी के द्वारा बढ़ गया तो किडनी टू एक्सक्रीट सोडियम, जो किडनी में एब्जॉर्प्शन जितना ही होगा तो किडनी को वो एक्सक्रीट करने में क्या हो जाएगा, एब्जॉर्प्शन में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा. और बहुत ज्यादा क्यों टाइम लगेगा, बिकॉज आगे से ऑलरेडी एब्जॉर्प्शन हो रहा है नॉर्मल वेज में, उसमें से थोड़ा बढ़ रहा है, तो जैसे जैसे बढ़ेगा इंटेक्ट में जैसे जैसे आएगा तो किडनी ही ब्लड को प्यूरिफाइड कर रही है, तो वो जितनी भी नेफ्रेटिक फॉर्म जितने भी टिश्यू परमिएबल फॉर्म है जो एब्जॉर्प्शन पोर्ट पे काम कर रहा है तो उसमें सोडियम का इंटेक्ट बढ़ गया तो परमिएबली आर्टरीज में उसका कंजप्शन इंक्रीज हो गया, कि जो किसको परमिएबल करे वैस्कुलरिटी को एब्जॉर्प्शन में कॉज करे. नेक्स्ट देखते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के जो होमियोस्टेसिस बाय द प्रेशर वॉल्यूम एंड द केमोरिसेप्टर सिग्नलिंग. जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का कॉज है होमियोस्टेसिस मैकेनिज्म किसको फोकस करे, प्रेशर वॉल्यूम एंड केमोरिसेप्टर सिग्नल. मींस की जो होमियोस्टेसिस फॉर्म है इंट्रावैस्कुलर एंड एक्स्ट्रावैस्कुलर परमिएबिलिटी. राइट, तो जो होमियोस्टेसिस मैकेनिज्म किसको बोलते हैं, जो इंट्रासेलुलर जो है जो सोडियम इंटेक्ट को बढ़ गया है तो आउटर फॉर्म तो जो परमिएबल फॉर्म होने वाला है उसका इंटेक्टिविटी फॉर्म क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा. क्योंकि होमियोस्टेसिस मैकेनिज्म तभी डिस्टर्ब होती है जब एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर मैट्रिक्स का फॉर्मेशन प्रेशर एटिक फॉर्म प्रॉपर मेंटेन नहीं होता है. तो प्रेशर वॉल्यूम एंड द केमो रिसेप्टर सिग्नल ज्यादातर ज्यादा जो रिसेप्टरिक फॉर्म का सिग्नल है वो बढ़ जाते हैं. एड्रेनाजेनिक रिफ्लेक्सेस, दैट इज शॉर्ट टर्म. एड्रेनाजेनिक रिफ्लेक्सेस मीन्स की एड्रेनाजेनिक मीन्स की जो भी सिक्रेशन एड्रिनल फॉर्म से रिफ्लेक्ट हो रहा है वो कितना हो जाएगा, शॉर्ट टर्म के द्वारा. शॉर्ट टर्म हो जाएगा, जो लॉन्ग टर्म होना चाहिए शॉर्ट टर्म हो जाएगा. रिफ्लेक्सेस इन ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम में कि जिसके द्वारा क्या हो जाएगा, इंपल्सिस आर देयर, ऑटोनॉमिक वो खुद ही काम कर रहा है, दैट इज ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम. दूसरा यहाँ पे है केमोरिसेप्टर. तो जितने केमोरिसेप्टर बढ़ेंगे उतना केमोरिसेप्टर किसके कारण होगा, जितना रिसेप्टर फॉर्म बनेगा उसका उतना परमियाबिलिटी फॉर्म ज्यादा बढ़ेगा, जो कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम.
adrenergic functions in concert with the hormonal and the volume reflex factor long term regulations. So androgenic functions in a short in a contact with the hormonal and the volume related factor. जो volume concert कर रहा है hormonal के साथ वो long term को regulate कर रहा है. Three endogenous catecholamines are norepinephrine, epinephrine and the dopamine. जो क्या cause कर रहा है catecholamines की three endogenous जितने भी hormonal factor है norepinephrine, epinephrine और dopamine की enzymatic form को secrete कर रहा है कि जिसके कारण hypertension को वो cause कर रहा है. यहाँ पे एक मेकेनिज्म हम देखते लेते हैं स्टूडेंट्स, मेकेनिज्म ऑफ द हाइपरटेंशन. यहाँ पे देखो एंजियोटेंसिनोजेन जो है हॉर्मोनल फॉर्म वो यहाँ पे किसको सिक्रेट कर रहा है, एंजियोटेंसिन 1 को. किसकी हाजिरी में, रेनिन को. एंजियोटेंसिन 1 इज कन्वर्टेड टू एंजियोटेंसिन 2 व्हिच इज कॉज्ड फॉर द एंजियोटेंसिन 1 रिसेप्टर एंड एंजियोटेंसिन 2 रिसेप्टर में कॉज्ड हो रहा है. जो किसको कॉज कर रहा है, 81 रिसेप्टर एल्डोस्टेरोन को सिक्रेट करेगा. जितना एल्डोस्टेरोन सिक्रेशन फॉर्म होगा उसी तरह से वैस्को कॉन्ट्रैक्टिविटी फॉर्म क्या होगा, बढ़ेगा. जितना उसका रेट बढ़ेगा इतना हार्ट रेट बढ़ेगा और उतना ही उसका हाइपरटेंशन इंक्रीज होगा. सिंपल स्टूडेंट, यहाँ पे एक फैक्टर है एंजियोटेंसिन 1 एंड एंजियोटेंसिन 2 के बीच बिटवीन में है एक एंजियोटेंसिन मींस की ACE काइनेज 2 व्हिच इज कॉज्ड फॉर द टू फेज द ब्रैकेट काइनिन एंड द इनएक्टिव पेप्टाइड फॉर्म के जो दोनों इस पर डिपेंडेंट फॉर्म. रेनिन एंजियोटेंसिन एंड एल्डोस्टेरोन जितना उसमें से फॉलो होना चाहिए तो वो फ्लो रजिस्ट हो गया इनवर्सनली फोर्थ पावर ऑफ द रेडियस. मीन्स की जो 1/4 होना चाहिए उससे ज्यादा फोर्थ वाला, उससे 1/4 बढ़ गया तो उसके कारण क्या होगा, अगर फ्लो नॉर्मल जा रहा है उससे 4 गुना बढ़ गया तो क्या होगा, वेस्कुलर रेडियस मींस की उसका डायमीटर के फॉर्म से ज्यादा उसमें परमिएबिलिटी फैक्टर बढ़ेगा तो वो हार्ट रेट को इंक्रीज करेगा विच इज कॉज द हाइपरटेंशन. कॉम्प्लियंस ऑफ द रेजिस्टेंस आर्टरीज मींस की हाई डिग्री ऑफ द इलास्टिसिटी सेमी रिजिड वेस्कुलर सिस्टम की जो कर रहा है कॉम्प्लिकेशंस ऑफ द रेजिस्टेंट आर्टरीज टू हाई डिग्री ऑफ द इलास्टिसिटी को अकोमोडेट एंड इंक्रीज ऑफ द वॉल्यूम विद द रिलेटिवली लिटिल चेंजेस इन द प्रेशर. मींस की हाई डिग्री इलास्टिसिटी मींस की जितनी भी आर्टेरियल फ्लेक्सिबिलिटी फॉर्म है कोलाजन के कारण है, जो फ्लेक्सिबिलिटी प्रॉपर क्या हो रही है इंक्रीज कर रही, ज्यादा हो जाएगी बिकॉज जितना ब्लड जो है वो एक्यूमुलेट ज्यादा हो जाएगा कि जिसके कारण वो परमियाबिलिटी में प्रॉब्लमेटिक क्रिएट हो सकती है, लिटिल बिट प्रेशर डेवलप हो सकता है. सेमी रिजिड वेस्कुलर सिस्टम स्मॉल इंक्रीमेंट इन द वॉल्यूम इंड्यूस अ रिलेटिवली लार्ज इंक्रीमेंट ऑफ द प्रेशर. जो सेमी रिजिड वेस्कुलर सिस्टम जो है, जो मींस की जो वेस्कुलरिटी परमेबल सिस्टम जो है ज्यादा होगी, सेमी मींस की नहीं ज्यादा और नहीं कम, सेमी मींस की इन बिटवीन में. जो स्मॉल इंक्रीमेंट वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो भी रिलेटिवली इंक्रीजमेंट क्या होगा, प्रेशर उसका बढ़ेगा. बिकॉज क्यों, बिकॉज जिसकी डायामीटर जो है उसका परमेबल होने का उससे वो परमेबिलिटी फॉर्म क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, तो जिसके रीजन भी है ज्यादा होगा तो ज्यादा परमेबल. अब हम देखते हैं कॉम्प्लिकेशंस ऑफ द हाइपरटेंशन. तो कॉम्प्लिकेशन किसमें है, तो पहले है आर्टेरियोस्क्लेरोटिक एनुरियाज्म एंड एरोटिक डिसेक्शन, हेमेटुरिया, यूरेमिया एंड द प्रोटीनियमिया, पल्मोनरी ओडिमा, मायोकार्डियल इन्फेक्शन, लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, हेमरेज कंडीशन, इन्फेक्शन, वेस्कुलर डिमेंटिया एंड द लास्ट वन इज द हेमरेजेस एक्सक्लूड जो एवी निपलिंग निपिंग पैपिलो एडिमा मींस इज कॉज्ड फॉर द ब्लाइंडनेस. तो हाइपरटेंशन अगर किसी के कारण बढ़ेगा तो इतनी कॉम्प्लिकेशन हमें देखने को मिलेगी, जैसे कि हेमेटुरिया, यूरेमिया एंड प्रोटीनेमिया जो किसको कॉज कर रहा है, क्रोनिक किडनी डिसीज को, पल्मोनरी एडिमा, मायोकार्डियल इंफेक्शन और लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी कॉज कर रहा है कार्डियक फेलियर में, हेमरेज, इन्फेक्शन, सीजर्स और वेस्कुलर डिमेंटिया, डिमेंटिया कॉज करना मींस की डिमेंटिया का रीजन वही है कि अनइवननेस फील होना, that is the dementia. Unevenness means ki dizzlings aana, jaise ki stability form nahi ho sakta, that is called as what a dementia. Jo kya cause kar raha hai, stroke ko cause kar raha hai. Hemorrhagic cause isme excludates means ki jaise ki glucose tolerance factor badh gaya to wo
ग्लूकोरेटिव फॉर्म मीन्स की डायबिटिक फॉर्म बहुत ज्यादा सिवियर हो गए तो वहां की जितनी भी कैपिलरीज जा रही है वो सबको क्या करेगी, रप्चर करेगी, जिसके कारण ब्लाइंडनेस कॉज होगा. Complications, blood vessels तो है, larger arteries is greater than 1 mm, smaller arteries less than 1 mm, means कि larger arteries greater than 1 mm diameter से बढ़ेगी. तो internal elastic form, students हमारा time यहाँ पे ये link का खत्म होने आया है, जब complete हो जाए तो दूसरी आप open कर देना जैसे कि हम हमारा lecture continue कर पाए आगे. Larger arteries is greater than 1 mm, तो internal elastic lamina is thickened and smooth muscles is hypertrophied and the fibrous tissue is deposited. Means ki larger jo arteries diameter 1 mm se zyada badh gaya hai to uski jo lamina ki elasticity aur thickness hai wo badh jayegi. Aur smooth muscles ki jo hypertrophied form of fibrous tissue is deposited. Jo hypertrophied form of fibrous tissue ko deposit karega wahan pe absorb means ki accumulate karega. The vessels dilate and become the tortuous and their wall become the less complements ki dilate form means ki jitna bhi vascular dilate hai wo become tortuous means ki रिजिड हो जाएगी. टॉर्टुरस का रीजन क्या है कि जो फाइब्रस टिश्यू जितने भी एस्पेक्ट प्रेसिपिटेट है वहां पे पड़ गए कि जिसके कारण आर्टेरियल वॉल क्या हो जाएगा, बहुत स्टेडी रहेगा. दैट इज अ टॉर्टुरस बिकम द लेस कॉम्प्लेक्स. स्मॉलर आर्टरीज कितनी है, लेस देन 1 mm. द हाई लाइन आर्टेरियोस्क्लेरोसिस मींस कि हाई लाइन का रीजन क्या है कि जो डेड एक्युमुलेशन प्रोटीन जो हम बात करते हैं उसको हाई लाइन फॉर्म. बट आर्टेरियोस्क्लेरोसिस का रीजन क्या है कि नैरो कैसे हो जाएगी, ऊपर वाला जो बढ़ जाए तो उसके कारण क्या होगा, नीचे वाला है लेस देन 1 mm से लेस देन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जैसे कि फर्स्ट फैक्टर है आर्टेरियोस्क्लेरोसिस. जो आर्टेरियोस्क्लेरोसिस किसको कॉज कर रहा है स्टूडेंट्स, हाइपरटेंशन को. कैसे, ओवर एक्युमुलेशन ऑफ द लाइपोपॉलीसेकेराइड सॉरी लाइपोप्रोटीन डेरिवेटिव्स का जो भी VLDL HDL क्लाइमोमाइकोस का सब्सटेंस वहां पे इंग्लाइट हो रहा है. ल्यूमेन नैरो एंड एनुरियाज्म, दैट मींस कि जितने भी ब्लड वेसल्स ल्यूमेन जो है वो जो नैरो हो रहा है. एनुरियाज्म का रीजन क्या है, कोई भी चीज का डिपॉजिट ओवर में होना, जैसे कि प्रोटीन है, फैट है, जिसका डिपॉजिट ज्यादा हो जाना, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, एनुरियाज्म. आर्थरीरोमा डेवलप मींस की कोरोनरी एंड द सेरेब्रो वैस्कुलर डिजीज कॉज्ड फॉर द रिस्क फैक्टर कौन कौन सा है, स्मोकिंग, हाइपरलिपिडेमिया एंड द डायबिटीज, जो क्या कॉज कर रहा है, रिस्क फैक्टर. दिस चेंजेस इन अ वैस्कुलराइजेशन ऑफन द परपुरेट एंड द एग्रीगेटिव ऑफ द हाइपरटेंशन, जो वैस्कुलर कल्चर ऑफन परपेट्यूट्स एंड द एग्रीवेट ऑफ द हाइपरटेंशन इंक्रीज करेगा. इंक्रीज द पेरिफेरल वैस्कुलर रेजिस्टेंस, रिड्यूस द रीनल ब्लड फ्लो, मींस की जो पेरिफेरल वेस्कुलर रेजिस्टेंस को इंक्रीज करेगा बिकॉज ऑफ द जो एग्रीगेटिव फॉर्म है उसके कारण ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो रहा है, जो पेरिफेरल वेस्कुलर रेजिस्टेंस को डेवलप करेगा और जो क्या करेगा, रीनल ब्लड फ्लो को वो लो करेगा. अगर ब्लड फ्लो लो हो रहा है तो भी ब्लड का रेट बढ़ेगा, और अगर बढ़ रहा है कोई इंटेक्ट के साथ ज्यादा बढ़ रहा है, कोई कनेक्टिविटी के साथ बढ़ रहा है, तो भी वहाँ पे हार्ट रेट बढ़ेगा, जो दोनों ही किसको कॉज कर रहे हैं, हाइपरटेंशन. यहाँ पे देख रहे हैं हम कॉम्प्लिकेशन ब्लड वेसल्स, जैसे कि एनाटॉमिकल फीचर्स है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो जिसके कारण हमें ये रोड है कि जो हमें ट्रांसफर फॉर्म होना चाहिए जहाँ से सीधा, जैसे कि ये देखो कर्वेचर है तो ब्लड फ्लो को ट्रांसफर होने में डिफिकल्टी हो रही है. नॉर्मल आर्टरी सप्लाई और द नैरोइंग ऑफ द आर्टरी, नैरोइंग ऑफ द आर्टरी मींस की डिपोजिशन जो इंटरनल वॉल है उसमें लिपिड के फॉर्म में प्लैंक का रीजन क्या है, जो लाइपोप्रोटीन डेरिवेटिव बढ़ेगी, ये बढ़ रहा है और ये नॉर्मल है, उसके साथ आप देख सकते हो कि कैसे ब्लड फ्लो लो हो रहा है, एक्युमुलेशन ऑफ द आर्टिकल फॉर्म. कॉम्प्लिकेशन सेंट्रल नर्वस सिस्टम में तो कैसे कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट होते, स्ट्रोक मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन, स्ट्रोक कॉमन कॉम्प्लिकेशन को सेरेब्रल हेमरेजिक और इंफेक्शन, सेरेब्रल हेमरेज और इंफेक्शन को कॉज करेगा. सब आर्चिनोइड हेमरेज, सब आर्चिनोइड मींस की जैसे कि अनदर कैपिलरीज को डैमेज हो रहा है कोई डायबिटिक पोर्शन के कारण, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, तो सब अनदर जितने भी इंटरनेट कोर्स है सब एक्चुअली हेमरेज. हाइपरटेंसिव एनसेफेलोपैथी, रेयर कंडीशंस, जो रेयर कंडीशन ऑफ जो हाइपरटेंशन बहुत ज्यादा, एनसेफेलोपैथी मींस की कॉजिंग फैक्टर कि जो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स के साथ कॉज कराए, तो कौन कौन सा, तो हाई ब्लड प्रेशर, न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स है ट्रांजिशन डिस्टर्बेंसेस ऑफ द स्पीच और विजन, पैरास्थेसिस एंड द disorientations, fits, and the loss of the consciousness. And neurological symptoms cause होगा तो disturbances cause होगा speech में, vision में, paraesthesias में, disorientation means कि orientation को cause नहीं कर रहा है, means कि जो भी हमारे body में visionary nervous जो system काम कर रही है, जो proper oriented कर रहा है तो उसको disorientation कर रहा है. Fits and loss of the consciousness means कि जो fits हो रहा है, जो fits है, लॉस जो मीन्स की जो कॉन्शियसनेस फिट है और हेल्दी है
जो फंक्शन को और कॉन्शियस को यूज कर रहे हैं. न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट यूजुअली रिवर्सिबल इफ द हाइपरटेंशन इज प्रॉपरली कंट्रोल्ड. न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट यूजुअली रिवर्सिबल होगी जब हाइपरटेंशन प्रॉपरली कंट्रोल में होगा, तभी जैसे कि कॉन्शियसनेस प्रॉपर हो जाएगी, ट्रांसमिशन डिस्टर्बेंसेस प्रॉपर नहीं प्रॉपर हो जाएगी. तो ये कैपिलरीज में जितने भी परमिलेटरी फॉर्म प्रॉपर हो जाएंगे, जितना ट्रांसपोर्ट सप्लाई प्रॉपर होगा, उसी तरह से उसमें कॉन्शियसनेस प्रॉपर हो जाएगी, तभी डिफिकल्टी जो न्यूरोलॉजिकल फॉर्म है तभी कंट्रोल में आ पाएगी. जैसे कि आप देख रहे हैं ब्रेनियल में स्कलर सब आर्चनॉइड फॉर्म, देयर इज अनदर लेयर, द थ्री थर्ड लेयर ऑफ द ब्रेनियल फॉर्म, जितने आपने देखा ही एनाटॉमी में और फिजियोलॉजी में पढ़ा ही है आपने कि जो सब आर्चनॉइड टिश्यू कब डैमेज होती है, तो जो मेजर आर्टरिकल फॉर्म है जहाँ से हेमरेजिक फॉर्म कॉज होगी, इसलिए यहाँ पे हेमरेज हो रहा है, जिसके कारण यहाँ की नर्व्स क्या हो रही है, डैमेज हो रही है, क्योंकि वहाँ हेमरेजिक फॉर्म हो रहा है तो वहाँ जो भी पोजिशन बन रही है वो नॉर्मल नहीं है. दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, एन्यूरियाज़ा. जो डिफिकल्ट जो एक्युलेमेशन हो रहा है, जैसे डिपॉजिट फॉर्म बढ़ रहा है, जैसे प्रोटीन का बढ़ रहा है, फैट का बढ़ रहा है, कार्बोहाइड्रेट का बढ़ रहा है, दैट इज कॉल्ड एज एन्यूरियाज़ा. कॉम्प्लिकेशन इनटू द रेटिना, तो ऑप्टिक फंडाई, तो ग्रेडिएशंस ऑफ द चेंजेस लिंक्ड टू द सिवियरिटी ऑफ द हाइपरटेंशन. इसके ऑप्टिक फंडाई का रीजन क्या है, जो ऑक्युलरेटिव फॉर्म में जो ग्रेडिएशंस चेंज होगा लिंक टू सिवियरिटी ऑफ द हाइपरटेंशन, कि जो ग्रेडिएशन है जितने भी कैपिलरी सप्लाइवेशन फॉर्म वहां पे लिंक है वो उसको सिवियरिटी कॉज करता है, दैट इज कॉज फॉर द हाइपरटेंशन. कॉटन वूल एक्सक्रूड मींस की कॉटन वूल का एसोसिएशन विद द रेटिनल इस्केमिया और इंफेक्शन फेड इन अ फ्यू वीक्स, मींस की पैडेड मींस की बाहर बहुत सारा हेमरेजिक मटेरियल जमा हो जाएगा. कॉटन वूल इसलिए बोला गया है कि इतना ब्लीडिंग कॉज होगा, बैड ब्लड होगा, एक्युमुलेटेड ब्लड होगा, या फिर कोई भी कॉम्प्लिकेशन के लिए एक्सक्लूड, वहां से कोई फ्लूइड बाहर रहा है, कोई भी हेमरेजिक फ्लूइड बाहर रहा है, तो इसके रीजन बिहाइंड कॉटन वूल इसको बोल रहे हैं कि वो एब्जॉर्ब करना रहता है और वो रेटिनल इस्केमिया और इन्फेक्शन को कॉज कर रहा है. फेड इन अ फ्यू वीक्स, फेड करना मीन्स की बहुत फेड विजन हो जाना, ये अगर कॉम्प्लिकेशन रेटिना में देखने को मिलता है. Hard extrudates means associated with the diabetic retinopathy. Small, wide, dense deposit of the lipids and a microaneurysm dot hemorrhages form is there. Means ki hard extrudates जो है जैसे कि diabetes, internal diabetes बहुत ज्यादा है, तो retinopathy means ki eye related के जितने भी complications उसमें बढ़ाएगा. Small, wide, dense and deposit of the lipids. Means ki जितने भी deposited form है वो dense बढ़ता जा रहा है, small है, wide है, dense है, वो बढ़ता जा रहा है. Microaneurysm dot hemorrhages from, जो microaneurysm means की small small type of the lipid molecules का inlet होगा जो dot hemorrhages form का cause कर रहा है. Heart coronary artery disease, atrial fibrillation, left ventricular failure. Coronary artery disease जो cause कर रहा very high incidence, resume load on the heart may lead to the left ventricular hypertrophy, forceful apex beat and the fourth and the fourth heart sound. Means ki jo coronary artery disease mein sabse pehla complications aayega ki jaise ki arteriosclerosis cause hona, hypertrophy means ki koi situation mein koi cheez badh jana, that is called as what a hypertrophy. Wahan ke cells swell ho jayenge ya fir over production ho jayenge, to that is called as what a hypertrophy. Jo kisko cause karega, coronary artery disease ko cause karega. Atrial fibrillations, jo atrial fibrillations hai, atrial fibrillations के जो डिस्टोलिक डिसफंक्शन कॉज करेगा बाय लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, मींस की डिस्टोलिक जितना भी फंक्शन हो रहा है, डिस्टोलिक होना और सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, तो डायस्टोलिक जो डिसफंक्शन हो रहा है कॉज फॉर द लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, मींस की लेफ्ट साइड वाला जितना भी पोजिशन बन रहा है वो हाइपरट्रॉफी को कॉज कर रहा है, मींस की हाइपरट्रॉफी को कॉज करेगा, मींस के फ्लो बढ़ जाएगा. सिस्टोलिक के रीजन बिहाइंड ज्यादा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्यों हो जाएगा, कोई टाइप ऑफ इन्फेक्शन क्रिएट हुआ है, हाइपरट्रॉफी फॉर्म हुआ है, तो जिसके कारण परमेबिलिटी इंक्रीज होता है जो इफेक्ट करेगा हाइपरट्रॉफी और द इफेक्ट ऑन द कोरोनरी आर्टरी डिसीज, जो किस पे कॉज करेगा कोरोनरी आर्टरी डिसीज पे. लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर सीवियर हाइपरटेंशन, लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर क्या है कि जो लेफ्ट साइड वाला जो वेंट्रिकुलर फॉर्म है वो फेलियर हो रहा है, तो सीवियर हाइपरटेंशन. एब्सेंस ऑफ कोरोनरी आर्टरी डिसीज रिस्क फैक्टर कितना है, तो इम्पेयर रीनल फंक्शन एंड देयरफॉर द सोडियम रिटेंशन. रिस्क फैक्टर कब पड़ेगा, इम्पेयर कब होगा कि जब रीनल फंक्शन प्रॉपरली, क्यों हमने आगे ही ग्लोमेरुलस नेफ्राइटिस की बात की, जैसे कि होम्योस्टेसिस मैकेनिज्म प्रॉपर वर्क नहीं करी है, तो इम्पेयर मैकेनिज्म होगा, देयरफॉर सोडियम रिटेंशन है. मेजर रिस्क फैक्टर मींस की कॉम्प्लिकेशन इन टू द किडनी,
the major risk factors for the renal injury and end stage of the renal disease means ki jo major risk factor hai injury cause karne ka jo end stage mein renal disease ko means ki jo end wala portion excretions and absorption kar raha hai absorption kar raha hai usme complications creativity ho gayi to bhi creativity hypertension hoga jo complications hai complications